क्वेश्चन 1, किस देश में हीरे की बारिश होती है? ऑप्शंस: ए जापान में, बी कनाडा में, सी अफ्रीका में, डी नेपाल में। आपका उत्तर है सी अफ्रीका में। क्वेश्चन 2, दुनिया की सबसे ज्यादा खतरनाक आर्मी कौन सी है? ऑप्शंस: ए भारत देश की, बी इजराइल देश की, सी कनाडा देश की, डी नेपाल देश की। आपका उत्तर है बी इजराइल देश की। क्वेश्चन 3, किस जीव का सिर कट जाने पर ही हफ्तों दिनों तक जीवित रहता है? ऑप्शंस: ए काकरोच का, बी जिराफ का, सी कंगारू का, डी मगरमच्छ का। आपका उत्तर है ए काकरोच का। क्वेश्चन 4, काला झंडा किस प्रतीक का चिन्ह है? ऑप्शंस: ए विरोध का, बी शांति का, सी दुख का, डी रुकने का। आपका उत्तर है ए विरोध का। क्वेश्चन 5, कौन सी नदी भारत में केवल जम्मू कश्मीर राज्य से होकर बहती है? ऑप्शंस: ए सिंधु नदी, बी गंगा नदी, सी यमुना नदी, डी गोदावरी नदी। आपका उत्तर है ए सिंधु नदी। रोजाना ऐसे ही जीके पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन 6, किस देश में गंदी कार चलाने पर जुर्माना देना पड़ता है? ऑप्शंस: ए सऊदी में, बी दुबई में, सी भारत में, डी कनाडा में। आपका उत्तर है बी दुबई में। क्वेश्चन 7, एशिया महाद्वीप में कुल कितने देश हैं? ऑप्शंस: ए 20 देश, बी 25 देश, सी 48 देश, डी 72 देश। आपका उत्तर है सी 48 देश। क्वेश्चन 8, मोर का जीवन काल कितने वर्षों का होता है? ऑप्शंस: ए 12 वर्षों का, बी 15 वर्षों का, सी 20 वर्षों का, डी 30 वर्षों का। आपका उत्तर है सी 20 वर्षों का। क्वेश्चन 9, मनुष्य बिना सोए कितने दिनों तक जिंदा रह सकता है? ऑप्शंस: ए 2 दिन, बी 6 दिन, सी 10 दिन, डी 12 दिन। आपका उत्तर है डी 12 दिन। क्वेश्चन 10, कौन सा पेड़ काटने पर बच्चों की तरह रोने की आवाज आती है? ऑप्शंस: ए शीशम का पेड़, बी आम का पेड़, सी देवदार का पेड़, डी मैट्रिक का पेड़। आपका उत्तर है डी मैट्रिक का पेड़। ये सवाल आपके लिए है। कमेंट बॉक्स में आप सभी लोग जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन 11, हॉकी की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ऑप्शंस: ए 7 खिलाड़ी, बी 9 खिलाड़ी, सी 11 खिलाड़ी, डी 13 खिलाड़ी। आपका सही जवाब क्या होगा? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।